एक छोटी सी गांव में एक सुंदर चिड़िया रहती थी। उसका नाम था तुनी। तुनी बहुत ही उत्साहित और मस्तिष्क थी। वह हमेशा अपने गांव के आसपास घूमने और नए चीजों को खोजने के लिए तैयार रहती थी। एक दिन तुनी को एक विचित्र और अद्भुत घर का पता चला। वह गांव के पास एक घने जंगल में स्थित था। तुनी की रोचकता उसे वहां जाने के लिए प्रेरित कर दी। तुनी ने अपने पंखों को फैलाया और उस जंगल की ओर उड़ गई। जंगल में पहुंचकर उसने एक बड़े से और खूबसूरत वृक्ष के नीचे एक छोटा सा घर देखा। तुनी की आंखों में चमक आई। यह घर बहुत ही खूबसूरत है, उसने खुश होकर कहा। उसने धीरे धीरे घर की ओर उड़ा और अंदर चली गई। जैसे ही वह अंदर पहुंची, उसने देखा कि यह घर पूरी तरह से विभिन्न प्रकार के सब्जियों से भरा हुआ था। वहां अद्भुत रंगीन फल और सब्जियां थीं, जो तुनी ने पहले कभी नहीं देखी थी। तुनी ने चमत्कारिता से घर की ओर देखा। यह तो एक जादुई घर है, उसने उत्साहित होकर कहा। वह धीरे धीरे घर के अंदर घुसी और उस अद्भुत जगह को खोजने लगी। उसने फिर एक अद्भुत चीज देखी। यह एक छोटा सा वृक्ष था, जिस पर विभिन्न प्रकार की सब्जियां लगी हुई थी। तुनी का मन खुशी से भर गया। यहाँ तो हर प्रकार की सब्जियां हैं, उसने उत्साहित होकर कहा। तुनी ने उस वृक्ष की ओर बढ़ते हुए उस पर लगी सब्जियों को देखना शुरू किया। उसने एक लाल और मीठा सेब देखा, एक हरी और फ्रेश गोभी और एक भूरी और स्वादिष्ट गाजर। तुनी ने अपनी पसंदीदा सब्जियों को तोड़ना शुरू किया और उसने उन्हें अपने घर ले जाने के लिए इकट्ठा किया। वह हमेशा सोचती रही कि कैसे वह इन सब्जियों को अच्छे से बचाएगी और उनका सही इस्तेमाल करेगी। तुनी घर वापस लौटी और उसने अपने दोस्तों को उस अद्भुत जादुई वृक्ष के बारे में बताया। वे सब मिलकर उसे जाने का निर्णय लिया और अगले दिन तुनी ने उन्हें वहां ले जाया। सबने उस अद्भुत जादुई वृक्ष को देखकर हैरानी की। वे सभी खुश थे क्योंकि वे भी उस अद्भुत सब्जियों के साथ साथ उसे अपने घर ले जाने का आनंद लेना चाहते थे। तुनी ने सबको उस वृक्ष की सब्जियों को चुनने का अधिकार दिया। हर कोई अपनी पसंदीदा सब्जियों को चुनता और उसे अपने घर ले जाता। वे सभी अपने घर में वह अद्भुत सब्जियों का आनंद लेने लगे। गांव में एक विशेषता थी कि इसे एक स्वर्ग माना जाता था। लोग खुश और संतुष्ट रहते थे क्योंकि वे हर दिन वहीं खुशियों का अनुभव करते थे। तुनी को खुश देखकर वह और भी उत्साहित हो गई। वह अब अपने गांव के लोगों को अधिक सुख और समृद्धि लाने के लिए और भी अधिक प्रयास करने का निर्णय लिया। तुनी और उसके दोस्तों ने मिलकर उस अद्भुत जादुई वृक्ष की देखभाल की और सभी ने मिलकर उसके सब्जियों का सही इस्तेमाल किया। उन्होंने सीखा कि साझेदारी और समर्थन ही अद्भुत चीजों को प्राप्त करने का रास्ता है। इस अनुभव से सीखते हुए तुनी और उसके दोस्त ने अपने गांव को सुख और समृद्धि से भर दिया। वे सब मिलकर खुशियों की दुकान खोलते रहे और अपने जीवन को और भी उत्कृष्ट बनाने का प्रयास करते रहे। Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.